يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله صلوات هم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لبائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد
ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إنا هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم منهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها صلوات صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط للأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء صل على محمد وآل محمد فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض ففيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة وسخرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا رب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا وصفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهم الله وفرج الله همه
ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وخذ الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوات الله صل على محمد وآل محمد صلوات برائے خوشنودی امام رضا علیہ السلام باواز بلند صلوات برائے خوشنودی و تعجیل ظہور امام زمانہ علیہ السلام باواز بلند صلوات تصویر
शोहर को जो पूछो तो नाराय सलावत इस्लाम की खिदमत का सिला मांग रही है हर सांग बग़ैरत से मांग रही है परदेस में मरने की दुआ मांग रही है अफसुरदा अफलाक सिया पोश जमीन है अफसुरदा अफलाक सिया पोश जमीन जिब्रील जरा देखिए ज़ैनब तो नहीं गए ये कौन सी मस्तूर गए हज़रात गिरामे मरसी के तीन बंद समातों की नज़र करूँगा। सलाम के लिए दो बच्चे मौजूद हैं और क़िबला काबा ख़िताब के लिए तशरीफ़ फरमाएं। आपसे गुजारिश है एक सूरह फातिहा तमाम मरहूमिन शुहदाए मिल्लत आप हाज़रीन अपने अपने मरहूमिन को भी शामिल फरमा लें।
بانی مجلس کے دیگر تمام مرحومین بالخصوص ہما اختر زیدی ابن سید ظفر اختر زیدی کے لیے تلاوت فرما. بابا کو روتے روتے جو زہرا گزر گزر گئی گل پڑ گیا کے بنتے نبی کو چکر
वो निगर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं, देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते, माँ किसी की हमेशा रही, तुमको मेरी कसम तुमसे बिछड़े जो हम, जब्त करना है लाल माँ का ये गम। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते, हाल मैंने किसी को सुनाया नहीं, खुद तो रोई अली को बताया नहीं, मेरा पहलू शिकस्ता है बस इसलिए, अपने सीने से तुझको लगाया नहीं, टूटी है पसलियाँ कर ना पाई बयां, कितनी तकलीफ में जी रही है ये माँ। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते, मुझको मालूम है मेरे नूरे नजर, प्यास लगती है तुमको बहुत रात भर, प्यास सहने की आदत भी डालो जरा, प्यासा रहना परे कब कहाँ क्या खबर, प्यास तुमको लगे और ना पानी मिले, ये दुआ है कि वो दिन ना कभी। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे
नहीं कहते। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते। तुमको खाना भी फिजा खिलाएगी अब और सवेरे वही मुँह दुलाएगी अब। तुम जहाँ जाओगे साथ जाएगी वो, साथ माँ की तरह वो निभाएगी अब। पालेगी अब वही, जिद ना करना कभी। खुश रहोगे तो माँ को भी होंगी खुशी। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते। दिन वो आया कि जब चल बसी फातिमा, माँ की मैयत पे शब्बीर ने दी सदा। तुम बुलाओगी तो पास आऊंगा मैं, टूटे बंदे कफन फातिमा ने कहा। आ जाए मेरी जा तुझ पे कुर्बान माँ, जब हुसैन आके लिपटे दो बोली ये माँ। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते। देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते। नारे सलवात। बर मोहम्मद वाले बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बलंतर सलवार आज भी ज़ैना हुसैन तेरा चेहरा तेरी आँखें भूले कब पाई हुसैन आज भी ज़ैनब की आती मोहम्मद वाले मोहम्मद बलंतर सलवान बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बलंतर सलवान आज भी ज़ैनब की आती है घुटनियों के बल में तेरी लाश तक आई हुसैन आज भी ज़ैनब की आरती है सदा भाई हुसैन आज भी ज़ैनब की आती है सद
चल तो दे, फिर किसी मुश्किल में घिर कर मैं न घबराई हुसैन। आज भी ज़ैनब की आती है सदा भाई हुसैन। कौन था जो मरने वालों, मैं नहीं था खूबरू। कौन था जो मरने वालों, मैं नहीं था खूबरू। भूलने बैठी तो किस किस की न याद आई हुसैन। आज भी ज़ैनब की आती है सदा भाई हुसैन। बह रहे थे आँख से आँसू तेरी रुखसत के वक्त, बह रहे थे आँख से आँसू तेरी रुखसत के वक्त। फिर कोई आँसू न टपके न कियती है सदा भाई हुसैन। आज भी ज़ैनब की आती है सदा भाई हुसैन। देखती हो खाक दामन मैं तो खाक पड़ाई हुसैन। आज भी ज़ैनब की आती है सदा भाई हुसैन। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलवार। तमाम हमारा जो उज़ाम है तो उज़ाम उलमा कराम, तमाम शोध हम जाफ़िया अपने तमाम मरूमिन को ज़म रखिएगा, मेरे तमाम को ज़म रखिएगा, बिलखसूस मरुमा सैयद अहूबा अख्तर बिनत सैयद ज़फ़र रूह के सारे सवाब के लिए मरतबा सूरह अलहम्द और तीन मरतबा सूरह अख़लाक़ी तिलावत की रहमत अल फ़ातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह बिल्लाज़ीम अज़ुबिल्लाबिनशैतवानरजीम बसमिल्लाम रबली सदरी बसरली अमरी तयबीन तोहरीन अलमासुमिन अलमतजबीन अलमसरुमी
الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صلوات وجه محمد وعلى آله اللهم صل على محمد وعلى محمد حضرات گرامی حاضر کے بیٹی سے صالح صاحب بیٹی سے شیخوں اور تمام عزیز اقربا رشتہ دار دوست احباب سب سوگوار خاندان کو اور مرحومہ کی والدہ کو ان کی بیٹی کا پرسد ہوئے ہیں اور ایک ایسی ماں کو پرسد دینے کے لیے حاضر ہوئے ہیں کہ جس نے اپنے نگاہوں کے سامنے جوان بیٹا بھی شہید ہوتے ہوئے دیکھا اور اپنے سامنے ہی اپنی گودوں کی پالی بیٹی کو بھی کوئی نہیں دے سکتا اگر ہمارے پاس وسیلہ عزاداری سے شہدا نہ ہوتا اگر غم حسین اور غم شہداء کربلا اور جناب سکینہ کی شہادت یہ غم نہ ہوتے تو کسی ماں کو اس کی اولاد کی جدائی ہونے کوئی سہارا دے نہیں سکتا اور اس کوئی زخمی دل کو کوئی مرہم رکھ نہیں سکتا یہی وجہ ہے کہ جب کبھی بھی ہمارے یہاں کوئی جوان موت ہو جاتی ہے تو ہم اسی نسبت سے اور یہ ایک عجیب انتظام الہی تھا کہ جو فیصلہ ہے کہ قیامت تک کے لیے ہر سوگوار خاندان کو اس گلدستے کے مختلف پھول سجا کر دے دیے گئے تھے تاکہ کسی کا کوئی کمسن بچہ مر جائے تو وہ ماں باپ کیسے غم کو برداشت کریں کسی کا جوان چلا جائے تو وہ ماں باپ کیسے برداشت کریں کسی کے ماں باپ مر جائیں تو وہ اولاد ماں کی جدائی اور باپ کی جدائی کو کیسے برداشت کرے ہر گلدستہ موجود تھا ضعیف ہے تو حبیب ابن مظاہر کا پھول موجود ہے باپ ہے تو اس خود سے شہدا کی ذات گرامی موجود ہے بھائی جدا ہو جائے تو دمدار جیسا پھول موجود ہے تسلی قلب کے لیے جوان بیٹا مر جائے تو علی اکبر جیسا پھول موجود ہے اور اگر جوان بیٹی چلی جائے تو بیٹی کی جدائی کیا ہوتی ہے کیسے ماں اور بیٹی میں جدائی کا صدمہ کیسا ہوتا ہے یا صغرا سے پوچھے کوئی یہ وہ ایام ہیں جو آخری ایام ہیں کہ جس میں پروردگار عالم نے ہمیں بہت ساری چیزوں کو محسوس کرنے کا موقع عطا کیا ہمیں ماہ رمضان تو تیزی کے ساتھ اب اختتام پذیر ہے آج کی شب یا زیادہ سے زیادہ دو شبیں اور موجود ہیں ہمارے پاس کہ جس کے ذریعے سے ہم اپنی ہر غم اپنی ہر تکلیف اپنے ہر احساس کو محسوس کر سکتے ہیں اور یہ خدا کا خاص لطف و کرم ہے اور دیکھیے کہ یقیناً آپا شمیم کو پرسہ دیتے ہوئے یاد رکھیے کہ یہ جتنی گفتگو ہے اس کا احسان ثواب آپ کی مرحومہ بیٹی کو جائے گا انشاءاللہ اور آپ کے بیٹے مونس کو جائے گا انشاءاللہ یاد رکھیے کہ ایک ایک لفظ ہدیہ ثواب ہے جس کے نام کی یہ بیٹی کہ پروردگار کو احسان عظیم ہے اس نے کہ ہمیں کیسے کیسے مواقع ہمیں عطا کیے اگر ہم شکر کرنے پر آئیں تو ہم حق پہ شکر ادا نہیں کر سکتے اس کا اس لیے کہ ہم کس کس چیز کا شکر ادا کریں گے اس کو کون کون سی اس کی نعمتوں کا ہم شکر ادا کر سکتے تو اس نے ہمارا شمار پتھروں میں نہیں کیا درختوں میں نباتات میں نہیں کیا حیوانات میں نہیں کیا ہمارا کوئی اختیار تو نہیں تھا جہاں چاہے ہمارا مقدر لکھ دیتا ہو کہ کتنا عظیم احسان ہے کہ نہ نباتات میں شمار کیا نہ حیوانات میں اور نہ جمادات میں شمار کیا بلکہ اس نے ہمارا شمار اس مخلوق میں کیا کہ جس کی خلقت پر خود اس نے ناز کیا تھا کہ مجھے پہچانو میں وہ رب ہوں کہ جو ایسا انسان خلق کرتا ہے اشرف المخلوقات کا لقب ہمیں عطا کر دیا اس پروردگار عالم نے کتنا عظیم شکر ہے اس کا کہ اس نے ہمیں بہترین اپنی مخلوق انسانوں میں ہماری خلقت کا مقدر لکھا ہمیں تخلیق کیا اس نے تو کیا یہیں پر آ کر خدا کا احسان ختم ہو جاتا ہے
शुक्र इलाही फ़कत इसी इंतहा पर है, नहीं यहाँ पर भी इंतहा नहीं है, बल्कि उसका एहसान अज़ीम कितना अज़ीम है कि उसने इंसानों में भी खल करने के बाद हमें ला मज़हब पैदा नहीं किया। उसने हमारा कोई इख्तियार नहीं था, जहाँ चाहे किसी ख़ानदान ने पैदा कर दिया था हमें, अगर किसी अहले हनूत के यहाँ पैदा कर दिया तो हमारा इख्तियार था, यहूदी के यहाँ, ईसाई के यहाँ, किसी के यहाँ पैदा कर दिया था हमें, हमारा कोई इख्तियार ना था। देखिए हमारा इख्तियार है ही नहीं, हमारी खिलकत हमारा अपना इरादा है ही नहीं, मगर उसका कितना अजीम एहसान है कि इंसानों में खल करने के बाद भी शुक्र के दरवाज़े उसने हमारे लिए खोल के रखे हुए हैं कि मेरे बंदे तो जो मौका शुक्र अता करता रहूँगा, और जो शुक्र तलब कर रहा है हमसे वो भी फ़कत अपने लिए नहीं करके तलब कर रहा, वो कहता है कि मेरे बंदे मैं चाहता हूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरा शुक्र अदा कर, इसलिए जितना तू शुक्र अदा करता रहेगा मैं तेरी सहूलतों में नेमतों में इजाफा करता रहूँगा। लई शक्र तुम लजीदन नको, जितना तुम शुक्र अदा करो मैं नेमतों में इजाफा करता चला जाऊँगा, तुम्हारी दुनियावी सहूलतों में इजाफा करता चला जाऊँगा। इंसानों में खल किया तो मंजिल शुक्र फ़कत तन्हा नहीं, बल्कि इंसानों में भी उसने ऐसे दीन पर हमारी खिलकत का इंतखाब किया कि जिसके लिए कहा गया कि इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, कि इस्लाम अल्लाह का बेहतरीन दीन है। तो क्या शुक्र की मंजिल यहाँ रुक गई? इंसानों में खल किया शुक्र उसका, दीन इलाही पर हमें पैदा किया उसका शुक्र, क्या यहाँ इंतहा हो गई? हम देखते हैं कि यहाँ खुदा के लुत्फ़ और इनायत की इंतहा फ़कत यही नहीं हो रही, बल्कि उसने दीन इस्लाम में भी एक ऐसे मज़हब पर हमारी खिलकत का इंतखाब किया जो मज़हब हक़ है, मज़हब अहले बैत है, मज़हब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मज़हब अहले बैत पर हमारी खिलकत को पसंद किया उसने। अब क्या चाहिए हमें अल्लाह से? अब कौन सी नेमतें चाहिए हमें अल्लाह से? सारा काम तो अल्लाह ने कर कर दिया हमारे लिए, इंसानों में हमें खल कर दिया, दीन इस्लाम के लिए हमारा इंतखाब कर दिया, और मज़हब अहले बैत पर खल करके अपने हुसैन का आज़ादार हमें कहलवा दिया उसे। सारी नेमतें उसने अता कर, अब जितनी नेमतें उसने अता की हैं अब हमारी जिम्मेदारी क्या है? याद रखिए कि जब नेमतें और दर्जात अल्लाह की तरफ से मिलते हैं तो फ़क्त दर्जात नहीं मिलते, फिर उतनी ही अहतमाम देगी अल्लाह के परवरदिगार आलम का, कि काश के अल्लाह के अहतमाम को जो उसने निज़ाम कायनात में और हम इंसानों के दरमियान जो अहतमाम उसने रखा हर इंसान के कि दर्जे की बुलंदी के लिए, इंसान को पास ये इख्तियार नहीं है कि जब उसके अंदर हुक्म आए क्या क्यों और कैसे सवाल करने का इख्तियार नहीं दिया। देखिए आज हम जिस दौर में रह रहे हैं यहाँ पर एक नारा हम बहुत आसानी से लगाते हैं कि अल अजल अल अजल, या इमाम ज़बान, ज़बान से नारा लगा लेना बहुत आसान है, और हम दावा करते हैं ख्वाहिश करते हैं भला हमें अपने लश्कर का सिपाही और शुमार कर लीजिएगा हम, तो ख्वाहिश तो अच्छी है कि मौला हमें अपने लश्कर का सिपाही और शुमार कर लें हम, लेकिन किसी फ़ौज में शिरकत के कुछ तकाजे भी होते हैं, उन तकाज़ों पर हम कितना पूरा उतरते हैं? अब कोई ये कहे कि बस तकाज़ा इतना ही काफ़ी है कि हमारे दिल में मोहब्बत अली है, उस अल्लाह के वली की मोहब्बत है हमारे पास, अहले बैत की मोहब्बत है, तो क्या फ़कत तनु तन्हा मोहब्बत ये काफ़ी होगी हमारे लिए? यह दावा मोहब्बत काफ़ी होगा हमारे लिए? तारे के वक्त में गुंजाइश नहीं है फ़कत ताकि बच्चों तक बात पहुँचे कि तकाज़ा मोहब्बत किसे कहते हैं। देखिए सिपाही मौला के फ़ौज का सिपाही बनना हर एक की तमन्ना ख्वाहिश है, होनी चाहिए और होना चाहिए, लेकिन फ़कत नारा लगा देने से और ख्वाहिश के रखने से ना कोई सिपाही नहीं बन जाता इमाम का। मुमलिकत पाकिस्तान की भी फ़ौज है ना, कौन ऐसा इंसान नहीं है जो ये ना चाहता हो कि मैं अपनी मुमलिकत की हिफाजत करूँ और अफवाज पाकिस्तान के सिपाही मैं कहलाऊँ? हर एक की तमन्ना ख्वाहिश होगी, लेकिन आपकी ख्वाहिश कर लेने से फ़कत हुकूमत पाकिस्तान फ़ौज के लश्कर में शामिल नहीं करेगी आपको। जब ख्वाहिश आपकी होगी तो एक पूरा बरनामा आपके सामने आ जाएगा, एक दाखिला टेस्ट सामने आएगा, चाहते हो इस फ़ौज के सिपाही बनना तो
तो इस इम्तहान को पास करो। कुछ इम्तहान है जबानी, कुछ इम्तहान है जिस्मानी। कहा कि इन इम्तहानात को पास कर लोगे तो अहल पाओगे कमीशन के, और फ़कत इन इम्तहानों को पास करने की बुनियाद पे नहीं होगा। जो इब्तदाई 2 साल की ट्रेनिंग है, उस ट्रेनिंग में कुछ सिखाया नहीं जाता, उसमें फ़कत आदाब सिखाए जाते हैं कि किसी फ़ौज के सिपाही होने के आदाब क्या होते हैं। और इस पूरे 2 साल में फ़कत सिखाया जाता है यस सर। अगर आपका कमांडर, आपका ऑफिसर आपको बुरा भी कह रहा है तो आप कहेंगे यस सर। आपको कहेगा तुम पागल हो तो आप कहेंगे यस सर। सवाल नहीं होगा सर मैं कहाँ से पागल, आपने कैसे कह दिया मुझे। फ़कत एक जुमला सिखाया जाता है यस सर। इताअत किसे कहते हैं, अंग्रेज़ी में हम यस सर कह रहे हैं लेकिन इसी को अरबी मफहूम में कहेंगे तो इसे कहा जाता है इताअत। जो आपकी मर्ज़ी है वो हमारी मर्ज़ी है। तो जब दुनियावी फ़ौज का सिपाही बनने के लिए जब तक ये एटीट्यूड नहीं आता कि फ़कत सर को झुकाना है, वो कुछ भी कह रहा है उस पर इतना यकीन होना चाहिए कि जो वो कह रहा है वो सच कह रहा है। भाई एयरफोर्स में जो आखिरी इम्तहान होता है फ्लाइंग ऑफिसर्स के लिए, मेरे कज़न ने बताया जो खुद माशाल्लाह रिटायर हो गया अंजुम जैदी, कि आखिरी इम्तहान क्या होता है कि एक लंबी फहरिस्त होती है और ऊंचाई पर ले जाते हैं हमें। कोई पैराशूट नहीं होता, कोई कुछ नहीं होता। ऊंचाई पर ले जाने के बाद वन बाई वन कॉल करते हैं और किनारे वाले कहते हैं जंप। वहाँ सवाल नहीं होता, नीचे खाई नज़र आ रही है, जंप करना है, सवाल नहीं करना। वो कहता है जब मेरा इम्तहान हो रहा था तो मेरा 11वां 12वां नंबर था, मैंने देखा कि पहले को कहा जंप तो उसने फ़ौरन कहा सर आगे घड़ा है, उन्होंने कहा कम बैक वापस आ जाओ साइड में कर दी। दूसरे भी सब एतराज़ किया, तीसरे कहा यस सर जंप लगा दी। कहा भी चौथे पांचवें जंप लगाई। कहा जब मेरी बारी आई मैं सोच तो मैं भी रहा था कि इतनी ऊंचाई पर लाने के बाद कह रहे हैं, मगर इकलमे के जहन में ये बात आई कि लाखों रुपया जिस फोर्स ने हम पर खर्च किया है वो लाखों रुपया और इतना वक्त जो खर्च किया उसने, वो फ़कत इसलिए तो खर्च नहीं किया कि यहाँ आके हमें ख़त्म कर देगी। तो यकीन था कि जिस कमांडर ने हमें ट्रेनिंग दी है तो वो जिंदगी लेने के लिए ये हुक्म नहीं दे रहा है बल्कि ज़िंदगी में और ज़िंदगी में इजाफा करने के लिए हुक्म दे रहा है। आजमाइश है, मंजिल आजमाइश है। कहा कि जब मुझे बुलाया गया तो कहा जंप, तो मैंने जंप की। कहा काफ़ी देर तक मैं नीचे गिरता रहा, पैराशूट तो था नहीं, नीचे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। कई सौ फुट के बाद फिर नीचे पूरा जाल नजर आया, उस जाल पर गिर गए हम, सेफ रहे, जान भी महफूज रही, इम्तहान में पास भी हो गए। ये कब ये मंजिल मिलती है कि जब फकत जो आपका हुक्म है वो सर हमारा हुक्म है, जो आपकी मर्ज़ी है वो हमारी मर्ज़ी है। तो जब दुनियावी फ़ौज का एक आम सिपाही बनने के लिए फ़कत ये आना चाहिए कि जो आपकी मर्ज़ी है यस सर, तो जब दुनियावी फ़ौज के लिए तो इसके हम आदि हो जाते हैं, तो दीन के रास्ते पर इमाम का सिपाही बनने के लिए सवाल जवाब कैसा होता है। फिर इस मंजिल पर तो यही हुक्म होता है जो मेरे मौला की मर्ज़ी है वो मेरी मर्ज़ी है, जो मेरे मौला की रज़ा है वो मेरी रज़ा है। और याद रखिए बात को तेज़ी से पढ़ाते हुए कि देखिए कि इस्लाम में दो ही बड़ी हस्तियां हैं, दो ही बड़ी मंजिलें हैं, एक नबुवत है और एक इमामत है। मनसब नबुवत को समझने के लिए और मनसब इमामत को समझने के लिए बड़ी बड़ी किताबें पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, बड़े बड़े फ़लसफे को पढ़ने की ज़रूरत नहीं। ज़िंदगी में फ़कत दो शख्सियात को समझ लीजिए, जिसने इन दो शख्सियात को समझ लिया वो मकाम नबुवत भी समझ जाएगा और मकाम इमामत भी समझ जाएगा। कि मकाम नबुवत किसे कहते हैं, मकाम इमामत क्या होता है। अगर किसी ने नबुवत के मकाम को समझना हो कि मकाम नबुवत क्या है, तो फ़कत अली को समझ ले कि ज़ात अली क्या है। जिसने अली को समझ लिया वो मकाम नबुवत को जान जाएगा कि अली की निगाहों में मकाम नबुवत था क्या, कि दावा सलूनी करने वाला अली जब तक रसूल जिंदा रहे एक मर्तबा भी अली ने मिंबर पर आकर दावा नहीं किया।
इसलिए कि जानते थे कि उस्ताद मौजूद है और उस्ताद की मौजूदगी में शागिर्द ये दावा नहीं कर सकता। मगर जैसे ही रसूल की निगाह बंद हुई, कम से कम 14 मरतबा मुख्तलिफ मकामात पर मेरे मौला ने कहा सलूनी सलूनी, पूछो पूछो मुझसे पूछो। कहते हैं ना कि इसका तर्जुमा ये होता है कि कब इसके कि तुम मुझे ना पाओ। ये तो मुमकिन ही नहीं है कि ना पाओ अली को। अली तो हर जगह मिलेंगे। थे अगर कोई बचने वाला दुनिया में बच भी जाता है तो ये तो इतना तो तय है, ये वादा इलाही कि कब्र में पहली मर्तबा सबसे पहले अली ही आते हैं। फ़र्क इतना होता है कि जो अपना मुहिब मरता है, जो चाहने वाला मरता है, तो उसके पास मेरे मौला अगर कहते हैं कि सारी ज़िंदगी ख्वाहिश करता था ना मिलने की, हम सवाल जवाब के लिए नहीं आए, हम तो खुद अपनी ज़ियारत कराने के लिए तेरे पास आए हैं, तेरी कब्र हम तुझसे मिलने के लिए आए हैं, हम तेरी ज़ियारत करने के लिए आए हैं। और फरिश्तों ज़रा आहिस्ता सवाल करो, अभी घर वालों से बिछड़ कर आया है, अपने भी आया है, अकेला है, तारीकी की कब्र है। अपने चाहने वाले की कब्र में आते हैं तो ज़ियारत कराने के लिए आते हैं और हौसला देने के लिए आते हैं। मगर जो ज़िंदगी भर दुश्मनी रखता है, आते उसकी भी कब्र में है। इसलिए कि आदिल अल्लाह का आदिल इमाम है, अमल ट्रांसफरेबल है, अकीदा ट्रांसफरेबल नहीं है। अमल कभी भी तब्दील हो सकता है, मगर अकीदा कभी तब्दील नहीं होगा। बात में बात आई तो कह दूँ कि देखिए अमल और अकीदे में क्या फ़र्क है। जवान बेटा बिस्तर मर्ग पर लेटा हुआ है, बाप करोड़पति है, पैसा भी है, सेहतमंद भी है, जवान बेटा बिस्तर मर्ग पर लेटा हुआ है, मर रहा है, ज़ई बाप मरते हुए देख रहा है, चाहे भी तो अपनी सेहत का अगर 2% मुंतकिल कर दे बेटे की तरफ तो बेटा सेहतयाब हो जाए। लेकिन चाहने के बावजूद भी, मुकम्मल सेहतमंद होने के बावजूद भी अपनी सेहत का 2% भी मुंतकिल नहीं कर सकता। इसके बरस कोई अजीज मकरूज है, परेशान है, बहुत उलझन में घिरा हुआ है, पता चला कि मेरा अजीज़ गरीब है, परेशान है, बीमार है, ज़रूरतमंद है, मेरे पास इस्तेआत है, उसकी मदद कर सकता हूँ। खामोशी से मैंने खतीर रकम को अखबार में लपेटा और लेकर पहुँच गया कि भाई ये हाजिर है। रकम यहाँ से वहाँ मुंतकिल हुई, उसकी गुर्बत अमीरी में बदल गई, परेशानी ख़त्म हो गई, बीमारी ख़त्म हो गई, मगर सेहत ऐसी चीज़ थी जो काबिल इंतकाल ना थी, पैसा ऐसी चीज़ था जो काबिल इंतकाल था। किसी का बाप मर जाए, बेटा मर जाए, बेटी मर जाए, अगर ज़िंदगी में नमाज रोज़े कदा रह गए, बेटे को एहसास हुआ मेरे बाप की बीमारी में रोज़े कदा रह गए, नमाज कदा रह गई, क्या किया जाए? आएगा किसी आलिम के पास, इतनी नमाज कदा रह गई, इतने रोज़े कदा रह गए, क्या किया जाए? आलिम जवाब देगा, इतने रोज़ों का हदिया है, इतनी नमाजों का हदिया है, ये तुम अदा करो और हदिया देकर कज़ा नमाजें अदा करवाओ, कज़ा रोज़े अदा करवाओ। उसने फौरन निकाल कर रकम दी और रकम लेने वाले ने फौरन नमाजों को भी अदा किया, रोज़ों को भी अदा की, रकम इसने ली, रोज़े इसने रखे, मरने वालों का सवाब मिल गया, सारे अमाल भूल गए। लेकिन किसी और दोस्त को पता चला उसका बाप जिंदगी भर ना नमाज कज़ा हुई, ना रोज़े कज़ा हुए, कोई इबादत कज़ा नहीं हुई, मर गया। ख्वाब में देखा बाप बहुत परेशान है, दोस्त की मिसाल सामने थी, फ़ौरन उससे भी खतीर रकम इकट्ठा की, किसी आलिम के पास पहुंचा, कहा कि मैं इसलिए आया हूं कि मैंने बाप को बहुत परेशानी के आलम में देखा है। पूछा माजरा क्या? कहा रोज़े कज़ा है, कोई रोज़ा कज़ा नहीं, नमाज कज़ा है, कोई नमाज कज़ा नहीं, हज कज़ा है, कोई हज कज़ा नहीं, कोई उम्रा कज़ा नहीं, कोई ज़कात कज़ा नहीं, कोई ऐसी इबादत नहीं जो कज़ा है, मैं परेशानी क्या है? कहा कि परेशानी फ़कत इतनी सी है कि जब तक ज़िंदा रहे अली की मोहब्बत को कभी दिल में जगह नहीं दी। हमारे पास किस लिए आए हो? कहा कि इसलिए आए हैं कि इस अकीदे को वहाँ ट्रांसफ़र कर दीजिए ताकि मेरे बाप की मुश्किल आसान हो जाए। तो आवाज़ ये कहा कि देखो अगर आमाल कज़ा हो जाते,
आमाल मुंतकिल हो सकते थे, अकीदा मुंतकिल नहीं होगा। अब जिस जो अकीदा लेकर गया है वैसी सजा भुगतेंगे वो। अमल काबिले इंतकाल है मगर अकीदा काबिले इंतकाल नहीं है। यही वो पैमाना है कि जिस पैमाने पर अल्लाह ने एक निज़ाम हमें अता किया कि याद रखो कि जो तुम्हें मौका अमल दिया गया है वो तुम्हारे पास इख्तियार वक्त मौजूद है। तीन बातें ऐसी मौजूद हैं कि जिनका सिवाय अल्लाह के सिवा किसी को नहीं मालूम। तीन ऐसे राज इलाही हैं। पहला राज क्या है कि हरूफ़ मुक़त्तआत, ये क्या फ़लसफ़ा है, इन हरूफ के पीछे कौन से ख़जाने पोशीदा हैं। अल्लाह जानता है या वो जानते हैं कि जिनको अल्लाह ने ये इल्म अता कर दिया, मगर जिनको अल्लाह ने ये राज बता भी दिया है तो बताने का इख्तियार नहीं दिया। इससे कि दुनिया में ऐसे अहले ज़र्फ़ नहीं हैं जो इन इसमें आज़म के राज को संभाल सकें। हुरूफ़े मुक़त्तआत के में क्या राज है किसी को नहीं मालूम। शबे कद्र कौन सी है किसी को नहीं मालूम। दस रात में ढूंढ लो, कोई एक रात मुय्यन नहीं किया ताकि कोई महरूम ना रह जाए, ढूंढते रहो इन दस रातों में कौन सी रात है ये नहीं मालूम। अल्लाह जानता है या वो जानता है कि जिसको अल्लाह ने इसका इल्म दिया। तीसरा राज कि जिसको सिवाय खुदा के कोई नहीं जानता है वो है मौत। मौत कब आनी है, कहाँ आनी है, किस वक्त आनी है, कैसे आनी है, सिवाय खुदा के कोई नहीं जानता। अपनी ज़मीन पर आनी है, परदेश में आनी है, किस कैफियत में आनी है, कोई नहीं जानता। आज तरक्की याफ्ता ज़माने में इल्म इंसानी यहाँ तक तो पहुँच गया कि बतन मादर में क्या है, आने वाला लड़का होगा या लड़की, यहाँ तक तो इल्म पहुँच गया, यहाँ तो दस्तरत हासिल कर रही कि पैदा होने वाला लड़का होगा या लड़की, यहाँ तक तो हो गया, मगर कोई दुनिया का इल्म ना बता सका है ना बता सकेगा कि जो दुनिया में आने वाला है वो कितनी उम्र लेकर आ रहा है और कितनी उम्र में चला जाएगा, किस बीमारी के साथ जाएगा और किस बीमारी के साथ नहीं जाएगा और कहाँ मरेगा, ना कोई मालूम कर सका है ना मालूम कर सकेगा, ये राज राज ही रहेगा। पूछा किसी ने कि मौला क्या ये मुमकिन ना था कि खुदा मौत जैसा ज़िंदगी का वक्त मालूम है, मौत का वक्त ही बता देता कि तुम दुनिया में आए हो इतने दिनों के लिए। पूछा कि इससे क्या होता, कहा कि मौला हर इंसान को पता होता कि मेरी ज़िंदगी के दिन इतने हैं, इतने साल मेरी ज़िंदगी के दिन हैं, तो उस लिहाज से अपनी ज़िंदगी को बना लेता। मेरे मौला ने कहा ये तुम्हारी अक्ल कहती है ना, का अक्ल व फहम है, ये तुम्हारा अक्ल व फहम है, तुम समझते हो कि अगर मुय्यन कर दिया जाए हर इंसान को कि तुम्हारी मौत फला वक्त फला दिन फले लम्हे में फला शहर में आने वाली है, तुम समझते हो कि शायद वो आबिद व जाहिद हो जाएगा। तो कहा कि पहली बात तो ये रहे कि ये इबादत होगी डर कर की जाए, बिला लालच की जाए, सिर्फ उसकी इताअत के लिए की जाए। और कहा कि अगर बता भी दिया जाता तो इससे जितने दिन जिंदा रहना था इतने दिन भी जिंदा ना रह पाता, ये आने वाले मरहलों के खौफ के आलम थे। तो मौत का वक्त किसी को नहीं मालूम कहाँ कब आनी है। हज़रत सुलेमान के दरबार में तमाम मखलूक़ात आती थी, जिन्नात भी आते थे, फरिश्ते भी आते थे। तो एक रोज़ बस सजी हुई थी, देखिए खुदा के पास इल्म है कहाँ किसने मरना है। हज़रत इज़राइल आए, बस सजी हुई थी, हज़रत सुलेमान गुफ्तगू फरमा रहे हैं, एक शख्स बैठा हुआ था, तो हज़रत इज़राइल जो है मलकुल मौत उस शख्स की तरफ घूर घूर कर देखते रहे। वो शख्स ने देखा, महसूस किया कि मलकुल मौत सबको छोड़ के मुझे ही देख रहे हैं बार बार। वो घबराया, परेशान हुआ कि इतने लोग बैठे किसी को नहीं देख रहा, मलकुल मौत मुझे ही देख रहा है। तो खामोशी से वो उठकर हज़रत सुलेमान के पास आए और कहा कि नबी खुदा एक अर्जी लेकर आया हूँ, कहा जब से यहाँ बैठा हूँ ये मलकुल मौत मुझे घूर घूर के देख रहा है। तो क्या चाहते क्या हो, कहा कि मैं चाहता हूँ कि आप मुझे मेरे हिंदुस्तान पहुँचा दें ताकि इससे दूर हो जाऊँ। जिन को हुक्म दिया, आनन फानन जिन ने इस बल से उठाया और हिंदुस्तान पहुँचा दिया। ने इज़राइल से पूछा क्या इज़राइल ही बताओ कि वो बेचारा परेशान बैठा हुआ था, तू घूर घूर के क्यों देख रहे थे उसको। कहा कि अल्लाह के नबी मैं इसलिए घूर घूर के देख रहा था कि अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया था कि इसकी रूह कब्ज़ करनी है। गया तो ये कहाँ रूह, किसने मरना है, ये किसी इंसान के इख्तियार में नहीं।
मरहुमा हुमा जो ज़िंदगी भर माँ के साथ अपने वतन में रही, बच्चों के साथ शौक के साथ अपने दियार गैर में ज़िंदगी गुजार रही थी। पर देखिए मौत वहाँ हुई मगर कब्र यहाँ की थी, दफन यहाँ हुई। कायनात में कुछ शख्सियतें ऐसी हमें मिली, एक माँ, एक बेटी, एक नवासी, उनका मिसल कोई नहीं। माँ ऐसी लगती थी, कहा कि रसूल के गम को हम जनाब खदीजा के तस्करे के जरिए खत्म कर दिया करते थे, माहौल को अच्छा कर दिया करते थे। वो जनाब खदीजा, कौन जनाब खदीजा के उम्मुल मोमिनीन, बल्कि मैं ये कहूँ कि मैं उम्मुल मोमिनीन क्यों कहूँ, उम्मुल मोमिनीन तो हैं सारे मुसलमानों के लिए। देखिए उम्मुल मोमिनीन किसे कहते हैं कि मोमिनीन की माँ, सिवाय इस रसूल के सारी अजवाज उम्मुल मोमिनीन हैं, ये फकत उम्मुल मोमिनीन नहीं है, सब अजवाज उम्मुल मोमिनीन। क्यों? इसलिए कि किसी की औलाद ही ना थी। जब किसी की औलाद ना हुई तो जिस औरत की औलाद ना हो तो औलाद की कमी का गम कुछ कम, कोई कम गम नहीं होता किसी औरत के लिए। तो अल्लाह ने उन अजवाज की तस्कीन के लिए उनको लकब उम्मुल मोमिनीन अता कर दिया कि तुम्हें औलाद तो ना दी तुम्हें, मगर तुम्हें मोमिनीन की माँ हमने करार दे दिया है। मगर जनाब खदीजा वो बीबी है कि जो फकत उम्मुल मोमिनीन नहीं है, साहिब औलाद हैं, रसूल की नस्ल चलाने वाली खातून है, ये उम्मुल मोमिनीन नहीं, ये उम्मुल मासूमीन है, उम्मुल आइम्मा है। ये खातून वो है, ये खातून, और ये खातून कौन है कि अरब में इस्लाम से पहले उम्र बरा उम्र इताम इनका लकब था, यानी बेवाओं और यतीमों की परवरिश करने वाली। ये वो खातून है कि बड़े बड़े के जो हातम के दरबार में मक्खियां उड़ाने वाले, इस बीपी के दरवाजे पर मांग मांग कर दौलत इकट्ठा करके गनी बन गए। ये वो बीबी है। और ये बीबी कौन है, किस तरह से किफालत करती थी, किस तरह से पालती थी, यतीमों की किफालत, यतीमों की परवरिश इस तरह से करती थी कि यतीम बच्चियों को ऐसा पाला, ऐसी परवरिश की, ऐसी तालीम दी कि जो जवान हो गई बेहतरीन जहेज के साथ, बेहतरीन मालो मता के साथ ऐसे अंदाज में रुखसत किया कि सदियां गुजरने के बाद भी आज भी मुल्ला को पता नहीं है कि बेटियां थीं या लेपालक थीं, कोई तमीज ना कर सका। इस अंदाज में रुखसत किया कि लोग खदीजा की बेटियां समझते हैं, इसलिए कि कहीं ऐसी कोई फर्क आने ही नहीं दिया। वो जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा। और याद रखिए कि इसलिए कहा गया कि जब कभी भी तुम्हें अपनी दुआओं को मुस्तजाब करना हो, बिलखसूस ये अय्याम जो आखिरी अय्याम आखिरी शबें रह गई हैं, ये बेहतरीन वजीफा है इन शबों के लिए कि जो चाहता हो कि मेरी दुआ मुस्तजाब हो जाए तो कहा कि दो नस्बतों से दुआ को मांगा करो। एक नस्बत दिया करो कि ए अल्लाह ज़ौजा रसूल जनाब खदीजा के सदक़े में मेरी शहादत को पूरा फरमा दे, और कहा कि वो खुश नसीब ख़ानदान होता है जो खदीजा के नाम पर अपनी बेटियों का नाम रखता है और खदीजा की बेटी की नस्बत से अपनी बेटियों का नाम रखता है। तुम चाहते हो बे औलाद हो, औलाद नहीं है, तो जनाब खदीजा के सदक़े से खुदा की बारगाह में दस्ते सवाल पेश कर दो कि ए अल्लाह खदीजा के सदक़े में मुझे भी साहिब औलाद बना दे, मेरी गुर्बत को ख़त्म कर दे। वो जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा, और उसी खदीजा की बेटी जनाब ज़हरा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। कि जिनके लिए फकत इतना कहूँ कि जनाब ज़हरा का मर्तबा क्या, पाक व पाकीज़ा आगोश में दुनिया में आई, और अहतमाम अल्लाह ने क्या अख्तियार किया कि जब जनाब ज़हरा को भेजने का इरादा किया परवरदिगार आलम ने, कायनात की वाहिद हस्ती आदम से लेकर खातम तक और खातम से लेकर कायनात के आखिरी इंसान तक, सिर्फ पिदर से सिर्फ मादा की जानिब,
واحد نور اقدس جناب زہرا سلام اللہ علیہ ہے جو کسی کے ذریعے سے منتقل نہ ہو۔